हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। कैसे हो आप? आशा करता हूँ कि सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मैं हूँ दम ठीक। तो दोस्तों, मेरा नाम है गणेश। सो गाइस, ये डिजिटल का वायरलेस माइक्रोफोन अनबॉक्सिंग टू डिटेल मैं अपना यूट्यूब चैनल के लिए परचेस करना था। सो मैंने सोचा कि बजट वायरलेस माइक्रोफोन ले लेता हूँ। सर्च किया तो पता चला कि डिजिटल वायरलेस माइक्रोफोन का वॉइस क्वालिटी अच्छी है। सो मैंने इसको परचेस किया है और इसका वॉइस क्वालिटी कैसे है देखेंगे। इसका फीचर्स क्या क्या मिलेगा उसको भी देखेंगे। तो दोस्तों, चलते हैं, ओपन करते हैं। रिसीवर, ये ट्रांसमीटर, ये भी ट्रांसमीटर। तो ट्रांसमीटर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। एक रिसीवर है और ये पर्पल अपने मोबाइल के साउंड के लिए कमी करने के लिए लुका से छुपा से करते हैं। ये आईफोन के लिए C2 लाइटनिंग केबल। ये है C2C टाइप केबल मिल जाती है अपने मोबाइल के लिए। ये चार्जिंग केबल ट्रांसमीटर एंड रिसीवर के लिए दो रहता है। ये चार्जिंग केबल, ये चार्जिंग केबल फ़ोन के लिए। ये कैमरा चार्जिंग केबल है। और ये हेडफोन, अपना वीडियो बनाने के टाइम में सुन सकते हैं इसको। तो दोस्तों, आपको फ्यूचर इतना आपको मिल सकता है। आपको भी पसंद आए तो आप भी ले सकते हो। अभी हम बात कर रहे हैं नॉर्मल माइक से। तो दोस्तों, हेलो हेलो, साउंड चेक करते हैं। हेलो हेलो, आप सुन सकते हैं दोस्तों कैसे साउंड आ रहा है। अब दोस्तों, इको मोड चालू करते हैं, उसका साउंड कैसा आता है देखेंगे। दोस्तों, देख सकते हैं पर्पल कलर का ऑन हो गया है, मतलब इको मोड चालू हो गया है। इधर लिखा है इको मोड। तो दोस्तों, हेलो हेलो, हेलो हेलो, हेलो फ्रेंड्स, हेलो हेलो, साउंड कैसा आ रहा है दोस्तों? आप सुन सकते हैं, बिल्कुल आपको समझ आएगा। तो दोस्तों, आपको पसंद आएगा तो आप भी ले सकते हो अपना यूट्यूब चैनल, इंस्टाग्राम के लिए।